हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपके इंस्टाग्राम के एप्लीकेशन पर जब आप लोग यहाँ पर कोई भी वीडियो वॉच करते हैं या तो फिर रील्स वगैरह आप लोग यहाँ पर देख रहे हैं, तो आपके रील्स में जो आवाज़ होता है वो यहाँ पर बहुत कम आता है। तो इस प्रॉब्लम को आप लोग यहाँ पर कैसे ठीक करेंगे, तो इसके बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, मैं आप सभी को बताता हूँ। तो गाइज़ यहाँ पर आपको इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको यहाँ पर क्या करना होगा, सबसे पहले आप लोग यहाँ पर अपने मोबाइल में इंस्टाग्राम के एप्लीकेशन को जो है प्ले स्टोर में जाके अपडेट कर लीजिए। क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है कि अगर आप लोग यहाँ पर बहुत दिनों से इंस्टाग्राम एप्लीकेशन वगैरह को अपडेट नहीं करते हैं, तो आपको ये जो प्रॉब्लम है, वो जो है देखने को मिल सकती है। तो आप लोग यहाँ पर अपडेट कर लीजिए और उसके बाद भी अगर आपको प्रॉब्लम आता है, तो ऐसे में आपको क्या करना है दोस्तों, अब यहाँ पर आपको जो है अपने मोबाइल में इंस्टाग्राम का जो एप्लीकेशन है ना, उसको आप लोग लॉन्ग प्रेस करिए। उसके बाद यहाँ पर आपको ऐप इन्फॉर्मेशन का ऑप्शन आ जाएगा, तो ऐप इन्फॉर्मेशन पे आप लोगों को क्लिक करना है और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप लोगों को फ़ोर्स स्टॉप का ऑप्शन आ जाता है। तो अगर आपके पास कोई दूसरा फ़ोन होगा तो उसमें भी आपको फ़ोर्स स्टॉप का जो ऑप्शन है, वो आपको जो है डेफ़िनेटली देखने को मिलेगी। तो आप लोग यहाँ पर फ़ोर्स स्टॉप कर लीजिए, तो उसके बाद जो है आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। और गाइस कभी-कभी ऐसा होता है कि अगर आपके फ़ोन में नेटवर्क वगैरह का इशू रहता है, तो भी ये प्रॉब्लम आ जाती है। तो आप लोग उसको जो है एक बार देख लीजिएगा कि आपके फ़ोन में किस तरीके से नेटवर्क आ रहा है। वैसे तो आप जब यहाँ पर फ़ोर्स स्टॉप करेंगे, तो ये जो है पूरा रीसेट हो जाएगा ये जो एप्लीकेशन है। तो उसके बाद से जो है आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी और इस तरीके से आप लोग यहाँ पर इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाएँगे।